नमस्कार आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। दिशा रवि केस, गिरफ्तारी की प्रक्रिया पर उठ रहे हैं सवाल। पत्रकार सिद्दीकी कपन को केरल में बीमार मां से मिलने के लिए 5 दिन की जमानत मिली। किसान आंदोलन, क्या है वॉलंटियर्स की भूमिका। हमारी चौथी और आखिरी खबर, कोरोना अपडेट। देश में लगातार तीसरे दिन एक्टिव मामलों में हुई बढ़ोतरी। 21 साल की जलवायु कार्यकर्ता दिशा रवि को दिल्ली पुलिस ने शनिवार को बंगलुरु से गिरफ्तार किया। दिशा को रविवार को कोर्ट ने 5 दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया है। यह गिरफ्तारी जिस तरह से की गई उस पर रेबेका जॉन और प्रशांत भूषण जैसे वरिष्ठ वकीलों ने सवाल उठाया। रेबेका जॉन ने एक सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए कहा कि बिना वकील की मौजूदगी में दिशा को रिमांड में भेज दिया गया। दिशा पर आरोप है कि उन्होंने कथित तौर पर किसान आंदोलन से जुड़ी एक टूल किट सोशल मीडिया पर साझा की थी। इस टूल किट को इससे पहले 18 साल की अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग ने किसान आंदोलन का समर्थन करते हुए साझा किया था। न्यूज क्लिक ने इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता कॉलिन गोंजाल्विस से बातचीत की। आइए देखते हैं। Supreme Court has declared quite some time ago and has repeated that order again and again, and that is that a legal aid lawyer is required to be present and the accused may demand a lawyer of her choice as well at the stage of the first remand. Yeah. And apparently that was not done. And it's not understandable as to how the remand magistrate proceeded in the matter. One. Second and equally important is when there is no evidence shown to the court of her involvement in any crime. No evidence, I said. Not just the story. A police may give you any story that they want to give you about Khalistan and all that, but it is the duty of the remand magistrate to ask, do you have anything with you today? Apart from your general theories and your general, you know, fairy tales, so to speak, what is the evidence you have today? And remand magistrates are routinely making this mistake. You must insist to see the evidence before you remand a person. I'll explain this a little bit. Sure. You see, all over the world and in India as well, you conduct an investigation. The police does that. No problem. The police could have conducted an investigation against her, but they only arrest when they have a good enough docket of documents, proof, evidence, that she is involved in some criminal activity of a serious kind. Now, this remand magistrate is going in the reverse direction. He's accepting the story and he's presuming that after 90 days when the police file the charge sheet, then some evidence will come up. But then if evidence is going to come up, then you can't arrest now. So it's a totally illegal arrest without any evidence requiring the custody of the freedom of a person to be curtailed. Absolutely. And there are other two activists and non-bailable warrants have been issued against them as well, Nikita, Jacob and Shantanu. So, sir, what kind of a case do you see is building up now? And just the kind of message that it is sending out to young climate activists or young activists and people involved in politics? See, they don't have a case. Yeah. They're building up something in the air, you know, castles in the sand, so to speak, or what, or castles in the air, whatever. They don't have a case. Right? What can the case be? Toolkit. I've read the toolkit, you've read the toolkit, the whole country has read the toolkit. In fact, it should be used by all activists throughout the country now, since the government of India is challenging us on this toolkit and is making a big hoo-ha about it throughout the country. People should now spread this toolkit, use the toolkit, simply a step-by-step guide to peaceful, democratic, secular actions. Yes. What's wrong? So yes. I think now we should take advantage of that situation. So what case do they have against them? Nothing.
on being linked to the, you know, the Khalistan movement, nothing, nothing. So I think every journalist and everyone asking the government should ask this question. You've curtailed their liberty. You are making out as if some grave offense is there. So tell us, sir, the whole country wants to know, as somebody would say, the whole country, the nation wants to know, what is the evidence against them that you curtailed their liberty? And everyone will tell you. We'll tell you after 90 days as the investigation goes on. So they are fishing. They are fishing, hoping that they'll catch some fish, but they won't. There's no fish to catch. केरल के पत्रकार सिद्दकी कपन को सुप्रीम कोर्ट ने उनकी 90 वर्षीय बीमार मां से मिलने के लिए 5 दिन की सशर्त जमानत दी है। कपन को पिछले साल उत्तर प्रदेश के हाथरस जाते हुए गिरफ्तार कर लिया गया था, जहां एक दलित युवती के साथ गैंग रेप और हत्या हुई थी। कपन उस खबर को कवर करने जा रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि केरल जाने पर कपन मीडिया से बातचीत नहीं कर सकते और ना ही सोशल मीडिया पर पोस्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही वह रिश्तेदारों, डॉक्टरों और अपनी मां के स्वास्थ्य से जुड़े किसी व्यक्ति को छोड़कर किसी से भी नहीं मिल सकते। पिछले महीने उन्हें एक वीडियो कॉल के माध्यम से अपनी मां से बात करने की अनुमति दी गई थी, लेकिन केरल के मलपुरम में अपने शहर के एक अस्पताल में बेहोश होने के बाद से वह उनसे बातचीत नहीं कर सकती। केरल यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा कि कप्पन की मां वीडियो कॉन्फ्रेंस पर बात नहीं कर सकती और डॉक्टरों ने कहा है कि वह शायद 2 या 3 और दिनों तक ही जी पाएंगी। 26 नवंबर से दिल्ली के बॉर्डर पर चल रहा किसान आंदोलन तमाम मुश्किलों का सामना करते हुए अब भी जारी है। किसान अब भी अपनी मांगों पर डटे हुए हैं। इस आंदोलन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं प्रदर्शन की जगहों पर मौजूद वॉलंटियर्स। इनमें से कुछ वॉलंटियर्स से न्यूज क्लिक ने बात की। आइए देखते हैं ये ग्राउंड रिपोर्ट। ये लाइब्रेरी का कंसेप्ट है, इसका मैं स्टूडेंट इसनों सोच रहा सी कि असी स्टूडेंट हैं तो ये जो संघर्ष है, जो एक पढ़े लिखे लोगों ने इस पर शिरकत की है, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम एज अ स्टूडेंट क्या भूमिका निभाएं। तो हमें लगा कि हमें वहाँ एक आरजी लाइब्रेरी ओपन करनी चाहिए, इनसे काफ़ी लोग जो जिन पर समा होता पढ़ने के लिए, उनके लिए हमने ये लाइब्रेरी ओपन कर रखी है। और ये संघर्ष जो आप बोल रहे हैं कि संघर्ष कैसा, संघर्ष डे बाई डे बढ़ रहा है। जैसे कि हम पहले आए थे, हमको कम से कम आज 77 डे यहाँ बैठे हुए हो गए हैं। इस आंदोलन को हम शुरू से देखते हैं कि ये आंदोलन डे बाई डे इतना बढ़ रहा है कि पहले हमारे पास 1300 के करीब ही किताबें थी। जब ये आंदोलन बढ़ रहा है तो हमें भी अपनी किताबों को बढ़ाना पड़ा। अब हमारे पास 3500 से प्लस किताबें हैं, जहाँ से लोगों को रिव्यू आता है कि ये एक अच्छी एक्टिविटी भी है। और नंबर दो पर बहुत ऐसी किताबें जो रेवोल्यूशन किताबें, संघर्ष की किताबें, हरि सिंह नलवा, जसवंत सिंह खालड़ा, महाराजी सिंह, चीकवेरा, ऐसी बहुत सारी किताबें जो हमारे पास पाठक आते हैं, हमसे मांग करते हैं कि ऐसी किताबें हमने पढ़नी है। और जो ये आंदोलन है जी, डे बाई डे इतना गवर्नमेंट इसको जितना लंबा लेके जा रही है, उतना ही ये आंदोलन बढ़ रहा है। हम मोहाली से आए हैं, मोहाली जपजी डेंटल क्लिनिक से मैं आया हूँ। ये जो डेंटल एम्बुलेंस आप देख रहे हैं, डॉक्टर एस एस आलू वाले जी इसके इंचार्ज हैं, मैं उनके साथ प्रैक्टिस करता हूँ। तो हमारी टीम यहाँ पे 26 नवंबर को आ चुकी थी जब ये आंदोलन स्टार्ट हुआ, और तब से हम यहाँ निष्काम सेवा कर रहे हैं। तो इस आंदोलन का सबसे मेन हमको पता होना चाहिए कि आंदोलन चल क्या रहा है। यहाँ ये किसानों का आंदोलन है, और किसान आंदोलन कर क्यों रहे हैं कि जो 3 कानून पास किए हैं सरकार ने, कृषि कानून, किसान उनको काला कानून बता रहे हैं। आपको जानना होगी 3 कानूनों को किसान अपोज कर रहे हैं, दूसरे लोग क्यों नहीं? लोग कहते हैं कि हम क्यों इसको सपोर्ट करें। इसका सिंपल सा फैक्ट ये है कि अगर किसानों से कॉरपोरेट फसल ले लेगा तो वो उनको स्टोर करके पैक करके बेचेगा, तो कंज्यूमर भी मरेगा और किसान से जिनसे लेगा उनको वो भी मरेगा, क्योंकि इससे गवर्नमेंट मंडी जो सी है वो बंद हो जाएगी, कोई कॉम्पिटिटर नहीं होगा। और जो गवर्नमेंट है उसके अंदर जो MSP है, जो कि जिसकी पहले गारंटी थी, जो कि मिलता ही था दाम, प्राइवेट उनको दाम नहीं देगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी कि 15 फरवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 11,649 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 90 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित 9,489 मरीजों को ठीक किया गया है, और कुल एक्टिव मामलों में 2,070 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर 1,09,16,589 हो गई है, जिनमें
संक्रमण के कारण 155,732 लोग जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित 97.29% यानी 1,06,21,220 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर 1.27% यानी 1,39,637 हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में अब तक 82,85,295 लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है, जिनमें से 21,437 लोगों को वैक्सीन पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के 20,67,16,634 सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से 4,86,122 सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।